एक कबूतर जंगल में रहता था। वह बहुत शांत और दयालु था। एक दिन उसने देखा कि एक शिकारी ने जाल बिछा रखा है, जिसमें एक और पक्षी फंस गया था। कबूतर ने बिना डरे उस शिकारी का ध्यान भटकाया और मौके का फायदा उठाकर जाल काट दिया। पक्षी आजाद हो गया और कबूतर का धन्यवाद किया। कुछ समय बाद वही पक्षी कबूतर को एक बिल्ली से बचाता है। इस प्रकार उन्होंने सीखा कि करुणा और सहायता का फल हमेशा वापस मिलता है। तभी से वे अच्छे मित्र बन गए।